हेलो फ्रेंड्स। वैसे तो भ्रमर मुद्रा हर प्रकार की एलर्जी को क्योर करती है, पर भ्रमर मुद्रा किन्हें नहीं लगाना चाहिए आज हम ये जानेंगे। इस प्रकार बनती है भ्रमर मुद्रा। 12 साल से कम उम्र के बच्चों को भ्रमर मुद्रा नहीं लगाना चाहिए, बाकी सब लगा सकते हैं। और यदि आप बहुत ज़्यादा कफ कोल्ड से गुज़र रहे हैं, इंस्टेंटली आपको वायरल हुआ है, तो बुखार की कंडीशन में, कफ कोल्ड रनिंग नोज़ की कंडीशन में भ्रमर मुद्रा को लगाने से बचें। जब आप थोड़ा ठीक हो जाएं, उसके बाद ही आप प्रैक्टिस करें। तो यही सावधानी है।